हाय फ्रेंड्स, वेलकम चैनल इंजीनियरिंग सॉल्यूशन। तो दोस्तों जानिए टर्बोचार्ज और सामान्य इंजन में क्या अंतर होता है। तो दोस्तों आज के समय में ऑटोमोबाइल जगत में तेजी से परिवर्तन देखने को मिल रहा है। बीते 15 सालों में ऑटोमोबाइल की दुनिया में जो बदलाव देखने को मिले वो आशा से कहीं ऊपर उठ कर रहे हैं। उसे 1.5 दशक में ऑटोमोबाइल जगत का स्वरूप ही बदल गया है। साथ ही बदल गई है वाहनों में प्रयुक्त होने वाली तकनीक। जी हाँ दोस्तों, कुछ सालों में पहले वाहनों में सामान्य इंजन का प्रयोग किया जाता था, लेकिन अब टर्बोचार्जर इंजन का दौर आ चुका है और दुनिया भर में कई वाहनों निर्माते इस इंजन का प्रयोग कर रहे हैं। तो दोस्तों समय के साथ बदलते इस दौर में इंसानी जरूरत के इस कदर बढ़ोतरी हुई है कि सबके भीतर रफ्तार से जंग करने की मंशा जाग उठी है। इसके अलावा समय की कमी और बेहतर परफॉर्मेंस के प्रेशर से वाहन निर्माताओं को भी नए प्रयोग और तकनीक के बारे में सोचने पर मजबूर कर दिया है, जिसके बाद एक नए तरह के इंजन का प्रयोग शुरू हुआ जिसे टर्बोचार्ज इंजन का नाम दिया गया। तो दोस्तों इसका प्रयोग पहले इक्का दुक्का वाहनों निर्माता ने किया, लेकिन देखते ही देखते ये इंजन इतना मशहूर हुआ कि आज तकरीबन हर वाहनों के निर्माता इस टर्बोचार्ज इंजन का प्रयोग कर रहे हैं। तो दोस्तों यदि आप ऑटोमोबाइल या फिर कारों में दिलचस्पी रखते हैं तो आपने भी टर्बोचार्ज इंजन के बारे में जरूर सुना या पढ़ा होगा, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि एक सामान्य इंजन और टर्बोचार्ज इंजन में आखिर क्या अंतर होता है। तो दोस्तों जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से कि टर्बोचार्ज इंजन और सामान्य इंजन में क्या अंतर होता है। तो दोस्तों इससे पहले आप इन दोनों के तरह के इंजन के बीच अंतर को जानें, आपको इनकी समानता के बारे में जानना जरूरी है। तो दोस्तों एक सामान्य इंजन और टर्बोचार्ज इंजन दोनों में 3 ऐसे फैक्टर होते हैं जो एक समान होते हैं, चाहे वो सुपरचार्ज इंजन हो, टर्बोचार्ज इंजन हो या फिर सामान्य इंजन हो। ये तीनों ही गैसोलीन से चलते हैं और इन इंजनों को चलने के लिए मुख्य 3 बातें जरूरी होती है। इनमें स्पार्क, फ्यूल और हवा की मुख्य भूमिका होती है और इन्हीं 3 कंपोनेंट की मदद से इंजन चलते हैं। तो दोस्तों अब आप सोच रहे होंगे कि क्या डीजल इंजन को चलने के लिए लाइट की जरूरत नहीं होती है। जी हाँ दोस्तों, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। एक डीजल इंजन को भी स्टार्ट होने के लिए लाइट की जरूरत होती है, लेकिन उसमें लाइट स्पार्क प्लग द्वारा नहीं उत्पन्न किया जाता है। दरअसल डीजल इंजन को स्टार्ट करने के लिए हवा और फ्यूल को एक टाइट चैम्बर में मिक्स किया जाता है और इस हद तक दबाव बना जाता है कि लाइट उत्पन्न होता है और इंजन चालू हो जाता है। तो दोस्तों टर्बोचार्ज इंजन तकनीक में कुछ भी नया नहीं है। वास्तव में यह तकनीक सदियों से हमारे बीच में है, लेकिन हाल के दिनों में यह तेजी से विकसित हुआ है और इसका प्रयोग भी बढ़ा है। आज के समय में होंडा ने अपने सीडान कारों में टर्बोचार्ज इंजन का प्रयोग करना शुरू कर दिया है। इसके अलावा फोर्ड ने इका बूस्ट इंजन टर्बोचार्जिंग तकनीक का प्रयोग कर रहा है और शायद यही कारण है कि वो सफल हो पाए हैं। तो दोस्तों जब आप इंजन को टर्बोचार्ज करते हैं तो इसका मतलब यह नहीं कि आप इंजन को अल्टर कर रहे हैं, बल्कि ये इंजन के वेट को बढ़ाए बिना उसके आउटपुट पावर को बढ़ाता है। दरअसल टर्बोचार्ज एक ऐसी तकनीक है जिसकी मदद से इंजन के भीतर हवा के दबाव को और भी बढ़ाता है। इंजन के चैम्बर में हवा को और भी ज़्यादा दबाने का मतलब ये होता है कि चैम्बर में फ्यूल के लिए और भी ज़्यादा जगह मिलती है। तो दोस्तों और ज़्यादा फ्यूल का सीधा मतलब होता है कि और भी ज़्यादा ऊर्जा का उत्पन्न होना, जिससे इंजन का परफॉर्मेंस सीधे तौर पर बढ़ जाता है और एक सामान्य इंजन की तुलना में ये कहीं ज़्यादा आउटपुट प्रदान करता है। तो दोस्तों यदि एक सामान्य इंजन की बात करें तो ये एक आंतरिक दहन इंजन होता है जिसमें हवा का फ्लो पूरी तरह से वायुमंडलीय दबाव पर निर्भर करता है, जो कि टर्बोचार्ज इंजन में बिल्कुल विपरीत होता है। हालांकि एक टर्बोचार्ज इंजन के अनुपात अनुसार अधिक शक्ति प्रदान करने में सक्षम होता है। तो दोस्तों फिर भी यह कुछ टर्बो अंतराल के साथ उत्पन्न होता है, जिसका अर्थ यह है कि इसे पहियों के तक पहुंचने में थोड़ी देरी होती है। वही सामान्य इंजन में ऐसी समस्या नहीं आती है, लेकिन एक सामान्य इंजन टर्बोचार्ज इंजन की तुलना में ज़्यादा पावर जनरेट करने में सक्षम नहीं होता है।
अब यदि दोनों तरह के इंजन के परफॉर्मेंस की बात करें तो दोनों में कुछ सकारात्मक और कुछ नकारात्मक पहलू भी है। आप इन दोनों के बीच के अंतर को समझकर इस बात की तसद्दी कर सकते हैं कि आखिर आपके लिए कौन सा इंजन बेहतर है। हालांकि इस समय दुनिया भर में टर्बोचार्ज इंजन की तूती बोल रही है और इसका मुख्य कारण यह है कि आज के समय में सभी कारों के परफॉर्मेंस, स्पीड और पिकअप से मतलब होता है। हालांकि कुछ मायनों में यह सही भी है, लेकिन टर्बोचार्ज इंजन का प्रयोग फ्यूल कंजप्शन को भी बढ़ावा देता है। लेकिन वाहन निर्माता कंपनियां लगातार इस दिशा में काम कर रही है ताकि परफॉर्मेंस के साथ साथ बेहतर माइलेज के बैलेंस को भी मेंटेन रखे। तो दोस्तों, यदि आप टर्बोचार्ज इंजन गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो अवश्य खरीदिए, क्योंकि इसका परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा और बढ़िया है। तो दोस्तों, आपका वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।